आप सबका तहे दिल से शुक्रिया कि आप इस इंटरेक्शन में आए, इसमें शमूलियत की। द रीज़न फॉर अस टू बी हेयर टुडे इज़ दैट वी वांट टू टुगेदर फर्स्ट ऑफ ऑल सेलिब्रेट एंड कमेमोरेट अ वेरी हिस्टोरिक माइलस्टोन दैट द सिटी ऑफ श्रीनगर हैज़ कलेक्टिवली अटेंड collectively attained yesterday when we have been inscribed as one of the creative cities in the creative city network by UNESCO in the category of folk art and culture folk art and craft this has been a collective effort. Pehle main aapko creative cities network ke bare mein thoda bataun. It was established in 2004 to promote cooperation between various cities around the world which have certain unique cultural and artistic capabilities and are especially focusing and emphasizing on those. There are different categories in gastronomy, in heritage, as well as in arts and crafts which we have qualified for. We are the only city in the country which has been included in the UNESCO Creative Cities Network. I want to congratulate everybody who has been involved in this. I remember how focused all of us were. I want to thank Principal Secretary R&B Shri Shailendra Kumar ji, Principal Secretary Industries Shri Ranjan Thakur ji, Commissioner Srinagar Municipal Corporation for his personal efforts in this, Mr. Athar Amir Khan Saab, Director of Industries, Mr. Mahmood Ahmed Shah Saab. I want to thank Convener Intac Kashmir Saleem Beg Saab and Chief Town Planner Iftikhar Hakim Saab and the associated teams which made this possible. I remember we've tried once, I think it was 2018 and 19, and we did not succeed. We tried again and we alhamdulillah succeeded. This I want to you know just clarify that we did compete for this, we applied for this, we persevered for this, we convinced UNESCO that we deserve to be included amongst nearly 250 cities across the world in this prestigious list. Mujhe yaad hai 2018 में पहली बार सलीम साहब मुझसे मिले और इनने मुझे बताया दैट वी शुड अप्लाई टू क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क एंड वी डिड बट वी डिडंट सक्सीड दैट ईयर. और श्रीनगर इज़ द हब ऑफ द हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री. वी विल ऑल टेक इनिशिएटिव्स नाउ. नाउ वी हैव अटेंड आर इंक्लूजन इनटू द क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क. आर वर्क स्टार्ट्स नाउ. वी वॉन्ट टू मेक आर आर्ट्स एंड क्राफ्ट popular internationally. We want to incubate talent. We want to educate people about our arts and crafts. And an essential function of the Creative Cities Network is that there has to be cooperation between the 250 plus cities around the world. In the arts and crafts category, there are different cities around the world. We'll work with those cities. And I think, inshallah ta'ala, this is a milestone. This is one of the first milestones of this nature for Srinagar. We will attain further such milestones. Another such milestone, you know, earlier this year was that our cleanliness rankings as per the Swachh Sarvekshan have gone in the top 40, top 30 in the country. I pray that we continue to work together for our city collectively. I want to congratulate the artisans and craftsmen of Srinagar city, every resident, proud resident of Srinagar. Before I ask Athar Saab to explain the technical details of our inclusion in the Creative Cities Network. And जैसे मेयर साहब ने कहा, ये शहरी श्रीनगर के लिए बहुत ही बड़ा दिन है, हम सब के लिए बहुत बड़ा दिन है. इसके पीछे बहुत मेहनत लगी है, चाहे वो इफ्तिखार साहब हैं, महमूद साहब की टीम है, इंटैक की टीम है,
या जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की टीम है, काफ़ी सालों से जद्दोजहद चल रही थी एंड फाइनली वी हैव बीन एबल टू मेक इट टू द लिस्ट दिस ईयर. ये प्राउड अचीवमेंट है कलेक्टिवली पूरे शहर के लिए, सभी लोगों के लिए हु हैव वर्कड सो हार्ड फॉर दिस. इसमें मैं दो तीन चीज़ों के बारे में बताना चाहूँगा कि सबसे पहले इसका एक प्रोसेस क्या रहता है. किसी भी शहर का जो म्यूनसिपल बॉडी होता है वो एलिजिबल होती है इस नेटवर्क में जुड़ने के लिए, उसके लिए अप्लाई करने के लिए. एक डॉजियर बनाया जाता है अपने अपने जो डिफरेंट कैटेगरीज हैं इस जो यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क है, इसकी 7 कैटेगरीज हैं. उसमें एक आर्ट एंड क्राफ्ट्स है, एक फिल्म है, एक गैस्ट्रोनॉमी है, इस तरह से एक ग्री में है. उस कैटेगरी के हिसाब से वो अप्लाई करते हैं. इस एप्लीकेशन के लिए एक बेहतरीन एक डॉजियर की ज़रूरत होती है, जिस डॉजियर को तैयार करने के लिए सम ऑफ द बेस्ट ब्रेन्स दैट वी हैव हियर इन टैक की पूरी टीम, हैंडीक्राफ्ट्स की जो है महमूद साहब के साथ में जो हैंडीक्राफ्ट्स की टीम है, या इफ्तिखार साहब व्हेन ही वाज वर्किंग विथ जेके एरा तब से ये कंसेप्चुलाइज हुआ था. वर्ल्ड बैंक की टीम ने भी इसमें काफ़ी हद तक उस डॉजियर को कंसेप्चुलाइज उसको करने में मदद की है. एंड ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम दैट डॉजियर केप्ट ऑन गेटिंग बेटर और उस फाइनली उस शेप में तैयार हो गया विच वॉज एक्सेप्टेड बाई दी यूनेस्को. इस सबसे पहले जो सिटी के मेयर होते हैं उनकी तरफ से इसमें एंडोर्समेंट सबसे इम्पॉर्टेंट रहता है, इट हैज़ टू स्टार्ट फ्रॉम देयर. इसके साथ साथ एक भारत सरकार की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जो मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट जिसे अब डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन कहते हैं, दे हैव एन ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड इनकू, इंडियन नेशनल कमीशन फॉर कोऑपरेशन विद यूनेस्को. ये एक संस्था है, ये कमीशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जो कॉपरेट जो कोऑर्डिनेट करता है यूनेस्को सेक्रेटेरिएट के साथ. सो फॉर्चुनेटली दिस ईयर जब श्रीनगर सिटी की एप्लीकेशन गई इट वॉज एंडोर्स्ड बाई इनको. इनफैक्ट दो सिटीज़ का यहाँ से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एंडोर्समेंट गया था. वन वॉज श्रीनगर फॉर क्राफ्ट एंड फोक आर्ट और ग्वालियर फॉर म्यूज़िक. ये दो सिटीज़ का नॉमिनेशन इंडिया से गया टू यूनेस्को सेक्रेटेरिएट एंड यूनेस्को हैज़ एक्सेप्टेड ओनली श्रीनगर्स नॉमिनेशन फॉर इंक्लूजन इन दिस प्रेस्टिजियस लिस्ट. अब जो द एक्चुअल वर्क एक्चुअली स्टार्ट्स फ्रॉम आफ्टर दिस इंक्लूजन. जब इंक्लूजन के लिए कोई भी सिटी अप्लाई करती है इट कमिट्स लॉट ऑफ थिंग्स टू इट. काफ़ी सारी कमिटमेंट की जाती है कि अगर हम क्राफ्ट्स एंड आर्ट की बात करते हैं या क्रिएटिविटी की बात करते हैं तो क्रिएटिविटी को किस तरीके से शहर की डेवलपमेंट का एक सेंटर बनाया जाए. हाउ कैन क्रिएटिविटी बी मेड सेंट्रल टू द अर्बन डेवलपमेंट ऑफ ए सिटी. श्रीनगर जहाँ का हमारा मेन जो इकोनॉमी देखें, इट्स नॉट एन इंडस्ट्रियल टाउन, इट्स मोर डिपेंडेंट ऑन टूरिज्म, इट्स मोर डिपेंडेंट ऑन हैंडीक्राफ्ट्स, इट्स मोर डिपेंडेंट ऑन दीज कल्चरल एस्पेक्ट्स. ये बाई डिफॉल्ट